एलिफेंट का फनी स्नोरिंग। जंगल में एक मोटी और प्यारी एलिफेंट रानी रहती थी। सब लोग उससे बहुत प्यार करते थे, पर एक छोटी सी समस्या थी। रानी के जोर से आती हुई नींद की आवाज। जैसे ही रानी सो जाती, पूरा जंगल गूंज उठता। मंकी पेड़ पर बैठा था, पर जोर की स्नोरिंग से गिर गया। चिक ने सोचा एक नया सॉन्ग गाएगी, पर एलिफेंट की स्नोरिंग बैकग्राउंड म्यूजिक बन गई। टुम टेरिकटे टुम टेरिकटे टुम टुम। रैबिट जोर से कान बंद करके सोता, पर स्नोरिंग इतनी तेज की थी कि सपने में भी सुनाई दे रही थी। फॉक्स ने सोचा, अगर रानी के मुंह में कुछ रख दिया जाए तो आवाज रुक जाएगी। कॉटन रखा, आवाज और भी फनी हो गई। लीव्स रखी, आवाज और तेज हो गई। पिलो रखा, पिलो उड़ गया। सब परेशान हो गए, अब क्या करें? तभी बी ने बोला, अगर रानी के साथ कोई और सोने लगे तो शायद उसकी स्नोरिंग रुक सके। बेर बोला, हाँ, एक ट्राई करते हैं। बी, फॉक्स, पैरट, मंकी सब रानी के आसपास सो गए, और जैसे ही रानी ने स्नोरिंग स्टार्ट की, सबने मिलकर जोर से गा दिया, लुल्लाबी ला ला ला, लुल्लाबी ला ला ला। रानी की स्नोरिंग धीरे धीरे रुक गई। पूरा जंगल खुशी से सो गया। अगले दिन सब हंसने लगे। मंकी बोला, अगर रानी की स्नोरिंग बंद करनी है तो हम सबको मिलकर लोरी गाना होगा। और तब से जंगल में एक नया रूल बन गया, अगर एलिफेंट सोई तो लोरी गाने का टाइम। मोरल ऑफ द स्टोरी, हर प्रॉब्लम का सल्यूशन टीम वर्क से मिलता है, बस थोड़ा सोचने की जरूरत होती है।